وبي ويا شافع أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء فأغفل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب فقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة رقيب ابن عمي رسول الله فقلت نعم فهو مع ولديك تحت الكساء فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا أخي ويا وصي وخليفتي وصاحب اللواء قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء ثم أعطيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا بنتي ويا بضعتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء فلما اجتمعوا جميعا تحت الكساء أخذ بي رسول الله بطرف الكساء وأومع بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وهامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويهفوني ما يهفونهم أنا هرم ومن هاربهم وسلم ومن سالمهم وعدو ومن أعداهم ومحب ومن أحبهم إنهم مني وأنا منهم واجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم وأذهب عنهم الغش وتطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي إني ما خلقت سماعا مبنيا ولا أرضا مدعيا ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيا ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء فقال الأمين جبريل يا رب ومن تحت الكساء فقال عز وجل لهم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة أم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها اللهم صل على محمد وآل محمد فقال جبريل يا رب أتأذن لي أن أحبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا فقال الله نعم قد أذنت لك فهبط الأمين جبريل فقال السلام عليك يا رسول الله العلي الأعلى يقرأك السلام ويخصك بالتهية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مضية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضية ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله فقال رسول الله عليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك فدخل جبريل معنا تحت الكساء فقال لي أبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد
وعلى عرين الأبي يا رسول الله أخبرني مع جلوسنا حوض سقف الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي صلى الله عليه وآله: والذي بعثني بالحق نبيا واستفاني بالرسالة نجيا ما ذكر قبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جم من شيتنا ومهبين إلا ونظرت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي عليه السلام: وإذا والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة. فقال أبي رسول الله صلى الله عليه وآله: يا علي، والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر قبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جم من شيتنا ومهبينا وفيهم محموم إلا وفرج الله همه ولا مغموم إلا وكشف الله غمه ولا تعلف حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال علي عليه السلام: إذا والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فعزوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. मदीने से
की गर्दन गले से सकीना के खूरत रहा है, यही है सकीना, यही फातिमा है। मुजालिम की रुदाद सीने सुनाई, इसी ने हरम को रिहाई दिलाई, मगर खुद ये अब्तर असीर बला है, यही है सकीना, यही फातिमा है। कभी ताजिया ना कभी तोलिया है, तमाचे लईनों के और घुड़कियां है, ये इसके खिलौने ये आबे गज़ा है, यही है सकीना, यही फातिमा है। वतन को चले सब सिवाए सकीना, ये मजलूम बची न पहुंची मदीना, कहां वो जिंदा कहां करबला है, यही है सकीना, यही करबला है। यही दोख्तरे शाह करबो बला है, यही है रुकैया, यही सैयदा है, यही है सकीना, यही सैयदा। बेवों का मुल्क शाम में जिज़्म गरवा, जानों पे झुके शर्म से ऊंचा नसर हुआ, फरते हया से जिस्म पसीने में तनवा, हर सू जूंदे के टुकड़े जिगर हुआ, हर सू जूंदे के टुकड़े जिगर हुआ, तमाम पूछो बाजार शाम में, शहजादियां पहुंच गई दरबारे आम शहजादियां पहुंच गई दरबारे में, बैठे असीर जुल्म अंधेरे में नंगे सांस, डर डर के देखती थी सकीना इधर उधर, थे किस कदर थके हुए सजाद खुसर, गिरते ही दस्तो पाकी ना मुतलब रही, गिरते ही दस्तो पाकी ना मुतलब रही, जागे तेरा बरजो बहुत सुस्त हो गए, दीवार पर बुखार में
सर रख के सो गए, दीवार पर बुखार में सर रख के सो गए। बानों से दाम बदम ये सकीना का था बयां, कैसा मकान है के हवा तक नहीं जा, देखूंगी किस तरह से भला शक्ल आसमां है, जमीन तक नजर आती नहीं है, जमीन तक नजर आती नहीं है। अम्मा सबों की जान खुदा ही बचाएगा, शब को भी क्या चरा जलाया, शब को भी क्या चरा जलाया, ऐसी तीरगी है तो बस हो चुकी है यार, मैं जाती हूँ आशीष को शबे वफ़ात, सोते थे लेके सीने पर बाबा तमाम रात, आदत मेरी बिगाड़ गए, आदत मेरी बिगाड़ गए शाह, जब शम्मा गुल हुई है तो घबरा के रोई हूँ, अम्मा भला कभी मैं अंधेरे में सोई, अम्मा भला कभी मैं अंधेरे में सोई हूँ, आँखों से आंसू पोंछ के समझा रही है माँ, लो चुप रहो के बैठे दर्पण निगाह बाँध, सदखे हो माँ चलो ठहर जाएगा मकान, निकला है चांद आएगी अब चांद, निकला है चांद आएगी अब चांद, जो के हवा के भी कोई अब साथ में आएंगे, वारी हम अपनी गोद में तुमको सुलाएंगे, वारी हम अपनी गोद में तुमको सुलाएंगे, नामे खुदा तुम्हें तो है सदके गई शोर, असर को देखो सोते हैं जंगल में हम से दूर, हाँ सच है भर के आहा ये बोली वो ना सबूर, किस्मत मेरी बुरी है किसी का नहीं कसूर, किस्मत मेरी बुरी है किसी का नहीं कसूर, तुम कुछ कहो मगर वो बड़े खुश नसीब है, उनसे सब उनके चाहने वाले करीब है, उनसे सब उनके चाहने वाले करीब है, माँ बेटी में यहाँ थी गमंगे दास्तां, होशियार भाइयों ये पुकारे निगाह भागे असीर तो ना बचे, भागे असीर तो ना बचेगी, तड़पे दिलारत जो वो चंद हो गया, जिंदा का दरला की तरह बंद, जिंदा का दरला की तरह बंद, चिल्लाई जल्द उठ के सकीना गजब हुआ, माँ ने गले लगा के कहा शुक्र की है जा, कुर्बान जाऊं दिल को संभालो पै खुदा, देखो गुजर गई है पै रात में, देखो गुजर गई है पै रात में, अब तो बनी हुई है खुदा पर नजर करो, ता सुबह जिस तरह से हो बेटी बसर करो, ता
सुबह जिस तरह से हो बेटी तकबीर माने की पे तस्किया जब इस रात की तरह से बड़ा दम बदाता रोने में कट गई जो सकीना को निफ्स शाम लाचारों के गोद में लेटी हो लाचारों के गोद में लेटी हो सुस्ती कमाल खातिर नाज पछा गई बातें जो माने की तो जरा नींद बातें जो माने की तो जरा नींद सोई थी कोई दम के बंदासो कतार देखा ये खाबाए है सुल्तान नामदार फैलाए हाथ ढूंढती उठी वो दिल फिगार झुकझुक के देखती थी हर एक झुकझुक के देखती थी हर एक कहती थी है गजब का अंधेरा जिया नहीं बाबा किधर खड़े हो मुझे सुन बाबा किधर खड़े हो मुझे सोचता भरम यतीम की बातों पे नौगर रोते थे पासवान भी मुढ़ा ढाप कर नागा गई यजीद को इस हाल की खबर मछली हुई है दोपहर मछली हुई है दोपहर सुल्तान पर याद कर रही है अजब इस तरह है बाबा को देखने के लिए भी बाबा को देखने के लिए भी ले जाओ फरखे शाह ये बोला सियारू लेकर सरे हुसैन रवाना हुए अदू तीरा हमें चमक रहे अनवर की चारसू जिंदा के पास जाके जो दी के जिंदा के पास जाके जो दी के सुन सैदानियों में हश्र हुआ सफला गई जिंदा के दर से आके सकीना लिपट गई जिंदा के दर से आके सकीना लिपट गई أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين المخاطب بطه وياسين مولانا وسيدنا وشفيع ذنوبنا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين
ولعنه الله على اعدائهم وقتلتهم وغاصبي حقوقهم اجمعين من الان الى قيام يوم الدين اما بعد فقد قال سبحانه تبارك وتعالى وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وامنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته صلوات الرحمن परवरदिगार आलम ने यह ऐलान किया कि तक्वा इख्तियार करो और अल्लाह के नबी पे अल्लाह के रसूल पे सच्चा ईमान लाओ। युतकुम किफ्लैन मिन रहमतही, तो अल्लाह तुमको अपनी रहमत के दो बराबर के हिस्से अता करेगा। और मैंने गुज़श्ता मजलिस में ये जिक्र किया था कि तफसीर में बताया अल किफ्लैन अल हसन अल हुसैन, ये बराबर की दो रहमतें हसन और हुसैन हैं। सलवात हो या हमदा अल्लाह किफ्लैन तराजू के दो बराबर के पल्ले, तफसीर में शहजादों के लिए रहमत के ये दो बराबर के हिस्से। किसी गहराई में जाने की जरूरत नहीं है, खुद रहमतुल्लिल आलमीन के ये दोनों बराबर के रहमत के हिस्से हैं। और रहमत मुजस्सम सरकार दो आलम की पूरी जिंदगी ऐन रहमत। अब अगर पैगंबर सोएं तो रहमत, जागें तो रहमत, उठें तो रहमत, बैठें तो रहमत, उनकी पूरी जिंदगी और उनका हर अमल ऐन रहमत है और उसी रहमत के ये दो बराबर के हिस्से हैं। तो अब अगर नबी की सुलह भी रहमत, जंग भी रहमत, जिहाद भी रहमत, तो फिर इन शहजादों की भी जिंदगी को भी इसी रोशनी में देखना होगा कि कुरान ने और अल्लाह ने इनको रहमत के दो बराबर के हिस्से बताए। मैंने पहली मजलिस में गालिबन जिक्र किया था कि इन दोनों शहजादों के लिए सुलह और जंग की जो सुर्खी कायम की जाती है वो काबिल कबूल इसलिए नहीं है कि सुलह से वो तसव्वुर इमाम हसन का उभरता है, लेकिन जंग की लफ्ज जब बोली जाती है तो मजलूम करबला इमाम हुसैन का तसव्वुर नहीं होता। मजलूमियत की लफ्ज बोली जाती है तो इमाम का तसव्वुर करता है। हक यह है कि चाहे सुलह हो, चाहे जंग हो, जिहाद हो, जब हमने रहबर को मासूम तस्लीम कर लिया है और गैर मासूम को हम रहनुमा नहीं मानते, तो यही काफी है उनके हर अमल की तस्दीक के लिए। तवज्जो करें, अब अगर किसी में इनके किसी अमल पे शक की निगाह डाली तो खुद उसका ईमान मुतजलजिल है, खतरे में है। और ये वही करेगा, बात को तमाम करूं, ये वही शख्स
कर सकता है कि जो इस्मत से मनसब से अलग करके इन ज़वात मुकद्दसा को देखेगा, अपने जैसा जब समझेगा तो फिर इनकी सीरत इनका किरदार समझ में नहीं आ सकता। क्यों? इसलिए कि हमारी अकलें कमजोर, हमारी फिक्रें नाकिस और ये अकलें कुल सलावात और रहमत में एक सुलह कर ली तो फिर कितना खुला हुआ ऐलान कर दिया गया कि आज जैसा शक नबुवत पे हुआ है ऐसा शक इसके पहले नहीं हुआ। ये काहे का नतीजा है सिर्फ इसका कि नबी को नबी नहीं समझा, वरना ये सोचते कि हमारी समझ में आए ना आए मसलहत और वजह ये नबी है, ये इलाही नुमाइंदे हैं, हमारी अकलें कमजोर हैं। बस आखिर सुलह की एक शर्त आ गई सामने, आप शक करने लगे और क्या था? यही ना कि मेरे नबी ने सुलह हुदैबिया में शर्त में ये बात रख दी दुश्मनों के सामने कि तुम्हारा कोई आदमी हमारी तरफ आएगा तो हम वापस कर देंगे तुम्हें, हमारा कोई आदमी तुम्हारी तरफ जाए तो तुम वापस ना करना। जाहिर भी निगाहों ने देखा कि ये तो दब के सुलह हो रही सलावात और रहमत लेकिन जो हकीकत भी और हकीकत शनास थे उन्हें नबुवत की मसलहत को पहचाना कि क्यों नबी ने ये शर्त रखी, सिर्फ इसलिए रखी कि उनका आदमी अगर हमारे मुआशरे में आएगा और रहेगा हम वापस कर देंगे, अगर उनका आदमी हमारे मुआशरे में आके रहेगा तो हमारे मुआशरे को बर्बाद करेगा खराब करेगा, और हमारा आदमी जब उनके मुआशरे में जाकर रह जाएगा शर्त की बुनियाद पर तो वह हमारी फिक्र का मुबल्लिग बनेगा सलावात और रहमत। यही फिक्र जब आगे बढ़ी तो इमाम हसन अलैहिस्सलाम के लिए भी यही अंदाज नजर आया कि चाहने वाले थे लेकिन या मुजिलल मोमिनीन कह के पुकारने लगे। क्यों? बात यह थी कि जीती हुई जंग थी सलावात और मोहम्मद सादा कागज भेजा गया था, आप जो शर्तें रख दें हमें कबूल हैं। मेरे अजीजों सोचो तो कि ये कब होगा? असल बात जो मुझे कहनी थी वो यही कि इमाम हुसैन ने जंग नहीं की, सुलह भी की है तो इमाम हसन ने, और जंग भी की है तो इमाम हसन ने। हमारी निगाहों में बात नहीं है, तारीख हमारे पेशे नजर नहीं है, हमने गौर नहीं किया। सुलह भी इमाम हसन ने की है, जंग भी इमाम हसन ने की है, पहले जंग फिर सुलह, इसलिए कि जब जंग में दुश्मन पसपा हुआ है हारने लगा तो उसने अपने बचाव के लिए सादे कागज पे दस्तखत करके इमाम के पास भेजा कि आप जो शर्ते रखे हम सुलह के लिए तैयार हैं। ये
कामयाबी थी अवाम की या नहीं। तो अगर जंग का तस्वूर हो तो वो भी इमाम हसन से वाबस्ता है, सुलह की बात हो तो वो भी इमाम हसन की तारीफ है। तो कहना सिर्फ ये था कि ये रहमत के हिस्से हैं, उनकी सुलह भी रहमत है, उनकी जंग भी रहमत है। बस यहां तक मैं इस तमहीद में आपको लाया मेरे अजीजों। अब इसी से रब दे लिए कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कुर्बानी और शहादत रहमत है सारे आलम के लिए। सलावत और रहमत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की यह कुर्बानी, ये इनकार बैत, ये सारे आलम के लिए रहमत है। ये रहमत के दो बराबर के हिस्से। हम सोचें और फिक्र करें तब मंजिल समझ में आएगी कि पूरी कायनात के लिए, सारे आलम के लिए ये करबला की अजीम कुर्बानी जो इनकार बैत का नतीजा बनी है, ये सारे आलम के लिए रहमत है कि नहीं। अजीजों, मैंने शायद कभी जिक्र किया हो लेकिन बड़ी अहम बात है, याद दिलाने में कोई हर्ज नहीं है कि कुरान मजीद ने एक ऐलान किया था। जरा मिलकर एक सलवात पढ़िए। बड़ी कीमती गुफ्तगु होगी अगर आप तवज्जो फरमाएं कि कुरान मजीद ने इसका ऐलान कर दिया था कि लबित्तबाल हक अहवाहुम लफसदति समावातो वल अर्ज व मन फीहिन्ना। हक अगर बातिल की ख्वाहिश के आगे झुक गया, मेरे लफ्जों में यानी हक ने अगर बातिल की बैत कर ली तो यकीन रखो सारे आसमान और जमीन और उसके बसने वाले सब मिट जाएंगे। अब इस आये करीमा और इस ऐलान कुदरत की रोशनी में आप सोचें कि अगर हुसैन ने बैत कर ली होती तो आज इस कायनात का वजूद होता? इनकार बैत करके इतनी बड़ी कुर्बानी देकर इमाम हुसैन ने सिर्फ दीन नहीं बचाया है, सिर्फ इस्लाम नहीं बचाया है, पूरी कायनात बचाई है। बुलंद आवाज से सलावत पढ़िए मोहम्मद। पूरी कायनात बचाई है इमाम ने। कुरान का ऐलान बरहक है, अगर बैत कर ली, दो ही तो ऐलान किए हैं इस अगर के साथ, या तो अपनी तौहीद की दलील में कुदरत में कहा है कि लौ काना फीहिमा आलिहतुन इल्लल्लाह लफसदता, अगर जमीन और आसमान में कई खुदा होते तो ये मिट चुके होते, बर्बाद हो चुके होते। तवज्जो करेंगे तो या तो अपनी तौहीद की दलील बनाया है इस कायनात को, या इनकार बैत की दलील बनाया है और आवाज दी, अगर बैत कर ली हक ने बातिल की तो यकीन रखो ना आसमान रहेगा ना जमीन रहेगी ना उसके बसने वाले रह जाएंगे। तो इमाम ने इनकार बैत करके पूरी कायनात को बचाया, और जब पूरी कायनात को बचाया तब राज समझ में आया। तवज्जो, कि नबी की शहादत पर आसमान से कौन क्यों नहीं बरसा,
मौला की शहादत पर पत्थरों से खून तादा क्यों नहीं उबला? सलवात पढ़िए मोहम्मद और आले मोहम्मद पर। जो करेंगे इमाम हसन की शहादत पे जमीन को जलजला क्यों नहीं आया? मासूमए कौनैन की शहादत पर स्याह आंधियां क्यों नहीं उठी? क्या अलयाज़ु बिल्लाह हुसैन नबी से बढ़ गए, अली से बढ़ गए, फातिमा से बढ़ गए? नहीं, ठहरिए, मैं इस मरहले में आने के बाद ये कहा करता हूं कि कभी भी इसका ख्याल रखिएगा, कभी भी किसी मासूम की मदहा इस तरह न की जाए कि दूसरे मासूम के लिए कमी और नक्स का तसव्वुर पैदा हो। मैंने कहा था ना कि हर कौम तो बल्कि मैंने इसीलिए इशारा किया था कि जब बेदार हो गई तो हर कौम कहां रह गई, एक ही हो जाएगी। लेकिन बात कहने की है कि सच है कि नबी का गम हर कौम नहीं मनाती जो अभी है हर बेदारी से पहले। हर मिल्लत अली का मातम नहीं करती, हर एक जनाबे सैयदा का गम नहीं मनाता, हर एक इमाम हसन का गम नहीं मनाता। ये एक हकीकत है कि हुसैन का गम और मातम हर कौम मना रही है, हर एक नाम ले रही है हुसैन का। क्यों? ये न कहिए कि हुसैन को यह शरफ हासिल है जो किसी को नहीं, ऐसा नहीं है कि हुसैन के पास कोई ऐसा जौहर था कि जो और किसी मासूम के पास नहीं था। नहीं ये कि दूसरी कौमों ने अली को नहीं पहचाना, हुसैन को पहचान लिया है, बेदारी भी नहीं। तवज्जो करेंगे देखें तो मैंने फिक्रा कहा था आपके जहनों में होगा कि कुरान ने तय कर दिया है कि यह रहमत सिर्फ अहले तकवा और अहले ईमान के लिए मखसूस है, जिससे मुराद हसन और हुसैन है। सिर्फ मोमिनीन और मुत्तकीन को यह रहमत अल्लाह ने दी है, हर एक को नहीं दी। हम कुरान के खिलाफ कोई नजरिया नहीं पायन कर सकते कि हर एक के हैं हुसैन। सिर्फ इतनी सी बात है कि यह सच है कि हर कौम हुसैन का गम मनाती है, याद करती है, दूसरे मासूमीन को नहीं करती। इसमें कोई इनकार नहीं, मुशाहिदा है हमारा। लेकिन इसका जवाब क्या है? क्यों? ये नहीं कि दूसरे मासूमीन में कोई कमी है। फिर दोहराता हूं, कभी कोई फजीलत किसी मासूम की किसी इमाम की इस तरह से न पेश की जाए कि जिससे दूसरे मासूम के लिए कमी का एहसास हो। मैं जेन से करीब कर दूं बात को। तारीख जैसी भी हो लेकिन कहा क्या जाता है, नाना राहिब को औलाद न दे सका, नवासे ने दे दिया। नबी ने नहीं दिया, हुसैन ने दे दिया। नबी न दे सके, अलयाज़ु बिल्लाह, क्या नबी नहीं दे सकते थे? हां सच है कि नबी ही ने कहा था कि तेरे मुकद्दर में औलाद नहीं है। लेकिन इस ऐलान का यह मतलब कहां है कि मैं नहीं दे सकता, मैं तेरा मुकद्दर नहीं बदल सकता, यह तो नहीं कहा है नबी ने। सिर्फ इतना ही तो कहा है कि तेरे मुकद्दर में औलाद नहीं है। दोस्तों सोचो, इस तरह से हुसैन की फजीलत बयान करें कि नबी की
तौहीन हो जाए, मनकसत हो जाए, कमी का एहसास हो जाए, तो क्या ये सही होगा और हुसैन राजी होंगे? नहीं नहीं, बात ये नहीं, बात सिर्फ इतनी है कि नबी दे सकते थे, दे दिए होते नबी तो दुनिया हुसैन को कहां पहचानती। और अगर हुसैन ही बरायास दे दिए होते, तवज्जो, हुसैन ही इस ऐलान के बगैर कह देते कि तेरे मुकद्दर में औलाद नहीं है, तो दुनिया ये कैसे पहचानती कि हुसैन मुकद्दर सास का नाम है? तवज्जो फरमाएंगे। लिहाजा नबुव्वत में पहले ऐलान किया कि तेरे मुकद्दर में औलाद नहीं है, ताकि उसके बाद जब हुसैन दे तो दुनिया ये समझ ले कि मुकद्दर बदल देने वाले का नाम हुसैन है। सलाम अलैहिम व अलैहिम। ये नहीं है कि नहीं दे सके, नहीं नहीं दिया, मसले आकर नहीं दिया। कभी बसा औकात मसलियात हमारी नजर में नहीं आती, कहां से कहां मरबूत करूं बात। मेरे अजीजो सोचो तो, सोचो कि क्या ये मुमकिन है कि किसी नेकी में घर भर शरीक हूं? पूरी तवज्जो, हत्ता के घर की कनीज भी शरीक हो जाए और घर का बड़ा बुजुर्ग गायब रह जाए। अरे बात आ गई है, सलावत पढ़िए मोहम्मद और आले मोहम्मद। नहीं चाहता कि ज्यादा आपका खर्च हो जाए, लेकिन बात आ गई, ये सुनिए, ये बताइए, जब शहजादे बीमार पड़े थे और शहजादी गई थी बाबा के पास, तो नबी ने बेटी को क्यों हुक्म दिया कि तुम मन्नत मान लो कि बच्चों को सेहत होगी तो रोजे रखेंगे? पहली मंजिल तो यही है, या रसूलल्लाह हमारे घरों में मन्नत मुराद या घर का बड़ा बुजुर्ग करता है या वो करता है कि जो इबादत का शौक ज्यादा रखता है। आप घर के बड़े बुजुर्ग भी हैं और आपकी इबादत की हद यह है कि माबूद आवाज दे रहा है कि कमी कर दीजिए, तवज्जो फरमा रहे हैं। ज्यादा मन्नत तो आपको माननी चाहिए थी, बेटी को क्यों हुक्म दिया? अच्छा चलिए, बेटी ने मन्नत मानी, बच्चों को सेहत हो गई। अब जब सेहत मिल गई शहजादों को तो रोजे रखे गए, रोजे रखे गए, सायदा पे रहे, रोटियां दी गई। सब सुना हुआ वाकया है ना, मैं सुने हुआ वाकये को भी किसी खास मकसद के लिए पढ़ा करता हूं, वाकये की हैसियत से सिर्फ नहीं। आप हैरत की बात है ना कि सबने रोजे रखे, नेक अमल है कि नहीं? घर की कनीज तक रोना है और गायब है तो घर का बुजुर्ग। रोटियां साहिल को दी गई, कनीज तक इस अमल में शरीक है और आप उस इफ्तार में भी शरीक नहीं है। आखिर ये कौन सी बात हुई? आप घर के बुजुर्ग हैं, सरपरस्त हैं, आप ही गायब हैं। मेरा नबी जवाब देगा कि हां, जाहिर भी निगाहें नहीं समझ सकती, कभी मसलहत का तकाजा होता है। मैंने कहा या रसूलल्लाह, आखिर वो मसलहत क्या है कि इस नेक अमल में घर की कनीज शरीक है और आप गायब हैं? फरमाएंगे
अहले बैत की फजीलत जब आएगी तो दुनिया ये कहेगी कि ये तो नबी का सबका है। तवज्जो करेंगे। मैंने कहा ये तस्वीर अहले बैत की शान में आवाज आई चादर के नीचे नबी न होते तो ये शरफ ना मिलता। मैंने कहा आए मुवाहिदा अहले बैत की शान में है का नबी साथ न ले गए होते तो शरफ न मिलता। मैंने कहा अली पाके आवाज दी नबी के हाथों आलम न मिला होता तो ये शरफ न मिलता। यानी अहले बैत को जो कुछ भी मिला है नबी के तुफैल में। अब मेरा पिता सुनो, काश कोई ऐसा भी तो मुकद्दर लेके आता कि नबी के तुफैल में पाते बन जाता। सलावत हो यहां नजर आ जा नबी के तुफैल में साहेब तस्वीर बन जाता। मगर नबूवत की निगाहें देख रही हैं मुस्तकबिल के फजीलत में साहेब फजीलत होने के एतबार से मैं भी शरीक रहूंगा तो दुनिया ये कहेगी कि ये सब नबी का तुफैल है, नबी का सरता है। लिहाजा मसलहत नबूवत यह है कि आज बेटी तुम मन्नत मानो और मसलहत का तकाजा यह है कि कनीज तक शरीक हो मगर मैं अपने को अलग रखूं। पूरी तवज्जो ने नतीजे पर आ गया। क्यों क्यों? इसलिए कि नबूवत की निगाहें देख रही हैं कि अब तक आयतें आती रही फजीलत में, आज एक आयत नहीं उतरेगी पूरा सूरा उतरेगा कसीदा बनकर। मैं इसीलिए अपने को अलग किए हुए हूं कि अगर अमल में शरीक रहूंगा तो दुनिया कहेगी कि ये शरफ तो नबी के सत्ते में मिला है। दुनिया पहचान ले आले मोहम्मद का जाती शरफ कितना है। एक आयत की क्या बात है, पूरा सूरह हिजरत की शान में उतरा है तो फिर आयतें तो पहली कैसे बनेंगे। सलावत पढ़िए मोहम्मद अल्लाह की। तो मसलहतें बसावकात हमारी समझ में नहीं आती लेकिन ये शरफ है आले मोहम्मद का। वो मासूम है, वो मौके और महल को पहचानते। मैं पहले ही कह चुका कि किसी गहराई में फलसफे में नहीं आपके जहन को ले जाना है, न वक्त का तकाजा है। लेकिन इतना तो साफ हो गया कि ये पूरी कायनात बचाई है। अब शहादत की और कुर्बानी की आजमत समझ में आई, मसलहत समझ में आई। बेशीर से इमाम का कहना तुम न चलोगे तो महज़रे शहादत मुकम्मल नहीं था। इतनी अजीम कुर्बानी इमाम ने दी, खाली दीन नहीं बचाया, पूरी कायनात बचाई। और जब पूरी कायनात बची है तो मेरे अजीजों ये बताओ क्या कायनात हुसैन की शहादत पे गम नहीं मनाएगी? अब समझ में आया कि नबी की शहादत पे आसमान क्यों नहीं रोया, मौला की शहादत पे जमीन से खून पत्थरों से खून ताजा क्यों नहीं उबला? बात यह है कि जिसने इतनी बड़ी कुर्बानी देकर इस कायनात को बचाया है तो कायनात पर हक है कि वो उसका गम मनाए। इसलिए मजलूम करबला का मातम पूरी कायनात ने किया है। अब मुझे कहने दो, हुसैन ने अगर ये कुर्बानी न दी होती तो आज ये कायनात न होती तो ये पूरी कायनात बची है हुसैन की कुर्बानी के सत्ते में। तो मैं एक टुकड़ा कहूं मेरा नबी कौन है? लौला का लमा खलकतुल अफला। ये मेरे नबी, ये मेरे हबीब, तुम ना होते तो कायनात ना बनती। तो एक टुकड़े में हुसैनियों बात तमाम कर दूं, कायनात बनी है नबी के सत्ते में और बची है हुसैन। सलावत अल्लाह।
कायनात बनी है नबी के सत्ते में और बची है हुसैन के सत्ते। हुसैन ने यह कुर्बानी देकर कायनात बचाई। क्यों बचाई? आखिर तो क़यामत का अकीदा हमारे लिए है कि एक दिन इस कायनात को मिटना है। आ जाती समय सच में क़यामत, दुनिया खत्म हो जाती, देशे खूने नाक को न उगलता। सभी है पैगंबर का सीना तो छली न होता, सरकारें वफा योजना तो न रगड़ते। सरकारें वफा की जिंदगी कीमती है कि कायनात? बेशीर की जिंदगी कीमती है कि कायनात कीमती है? मेरे आका, आप पूरी कायनात को इस कायनात को बचाने के लिए अपने बेशीर को खून ना उगलता हुआ देखेंगे और बर्दाश्त करेंगे? सरकार वफा को योड़ियां रगड़ते हुए देखेंगे और बर्दाश्त करेंगे? मिट जाए समय सक में कायनात, मगर मेरा मजलूम आका आवाज देगा कि बड़ी से बड़ी कुर्बानी बर्दाश्त, लेकिन संरक्षक में कायनात नहीं मिटाई जा सकती, क़यामत नहीं बुलाई जा सकती। मैंने कहा क्यों आका? आवाज दी, मेरे जद ने खबर दी है कि मेरा एक फर्जंद आएगा जो कायनात पे इस्लाम का परचम लहराएगा, लिहाजा उस वक्त तक ये कायनात नहीं मिटाई जा सकती जिसकी खबर मेरे जन्म दी है। जब तक कायनात में इस्लाम का परचम न लहरा दिया जाए, कायनात को नहीं मिटाया जा सकता है, इसको बचाया जाएगा उस दिन के लिए। तो मुझे कहने दो कि कर्बला की अजीम कुर्बानी ज़हूर इमाम यासर की बुनियाद है। पढ़ लीजिए मोहम्मद और यह पूरी कायनात बचाई है इमाम ने, उतनी बड़ी कुर्बानी देकर ज़हूर इमाम यासर की। हो सकता है कि जाहिर भी निगाहें हकीकी मसलहतों को न समझ पाए, मगर इसीलिए ये कहा गया है कि नबी को नबी समझो, रसूल को रसूल समझो, इमाम को इमाम समझो। जब इमाम समझकर उनकी तारीख पढ़ोगे तो अगर तुम्हारी कमजोर अक्ल में सबब न भी समाए, तुम एतराज की जुबान नहीं खोलोगे। कम से कम इतना तो यकीन रखोगे कि ये अक्ल कुल हैं, ये मासूम हैं, इनसे खता नहीं होती, लिहाजा इनका अमल हमारे लिए काबिल कबूल है। देखे मैं माले में इस तक आना चाहता हूं, इससे ज्यादा कोई गुफ्तगू आगे नहीं बढ़ाना चाहता। हमें अक्सर मिलता है कि इमामों की सीरत में कुछ टकराव सा कभी कभी मिलता है। चुनांचे एक छोटा सा वाकया सुनिए और वही रब के लिए काफी होगा। मैं हमारे और आपके पहले इमाम मौलाए मुत्तकियान की खिदमत में एक मेहमान आया है, मगर तन्हा नहीं आया है, अपने बेटे के साथ आया है। इमाम ने अपने साथ दस्तरखान पर बिठा लिया। रिवायत कहती है कि जब खाने से फारिग हुए इमाम तो बनफ्स नफीस मौलाए कायनात ने लोटा लिया और अपने मेहमान का हाथ धुलाया। मेहमान ने इसरार किया कि आका लोटा हमें दे दीजिए, हम आपका हाथ धुलाएं, लेकिन मेरे मौला ने लोटा मेहमान को नहीं दिया और दूसरे
तीसरे अली चौथे इमाम की तारीख आप सुनते हैं कि मेहमान आया था, सैयद सज्जाद ने लोटा लिया, हाथ धुलाने के लिए मेहमान ने इसरार किया तो लोटा मेहमान को दे दिया। और उसके बाद फिर की तारीख आप ने बराबर सुनी है कि उसने हाथ धुलाया और जवाहरात बनते गए। मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं कि यह अमल में टकराव कैसा, पहले अली ने मेहमान के इसरार के बावजूद लोटा नहीं दिया, खुद हाथ धुलाया, मौजजा अपनी जगह पे है। दूसरे अली ने मेहमान को लोटा दे दिया, मेहमान ने हाथ धुलाया आका का। मगर ठहरिए, वजह बताने के पहले ये फुतरा भी कीमती है जो मेरे मौला ने, मौलाए कायनात ने जो फरमाया है, जब बाप का हाथ धुला चुके तो रवायत का फुतरा यह है कि बेटे का हाथ धुलाने के लिए आवाज दी, बेटा मोहम्मद हनफिया आओ इसके बेटे का हाथ तुम धुलाओ। फिर मेरे मौला ने कहा अगर इसका बेटा अकेला मेहमान बन के आया होता मेरे पास तो मैं खुद हाथ धुलाता, लेकिन अभी मैंने इसके बाप का हाथ धुलाया है, मैं पसंद नहीं करता कि बाप और बेटे के मरतबे को बराबर करूं। सलावत पढ़िए मोहम्मद। अल्लाह, ये छोटी छोटी सीरतें हैं मासूमीन की जिसमें पैगाम है, सबक है। अकेला आया होता तो मैं हाथ धुलाता, मैं पसंद नहीं करता। अच्छा आका आप ना धुलाएं, अब ये मेरा फितरा है। आका आप हाथ ना धुलाएं, बेटे का हाथ बेटा धुलाए तो आप हसन और हुसैन को बुलाइए। ये मोहम्मद हनफिया को क्यों पुकारा? मेरा आका जवाब देगा नाशनास इमाम इमाम होता है चाहे बच्चा ही क्यों ना हो। सलावत पढ़िए मोहम्मद और आले मोहम्मद। और तो यह है पहले इमाम की सीरत कि जहां मिलता है कि मेहमान के इसरार के बावजूद मेहमान को लौटा नहीं दिया, लेकिन दूसरे अली चौथे इमाम मेरे उन्होंने दे दिया और उसने हाथ धुलाया। अभी कहा जाता है कि भुवन जवाहरात बने, मैं अभी इस पर कोई गुफ्तगु नहीं छोड़ूंगा, अभी तो सिर्फ ये बता दूं, अभी तो सिर्फ ये बता दूं कि सीरत में ये फर्क कैसा कि एक अली ने मेहमान का हाथ धुलाया इसरार के बावजूद लोटा नहीं दिया और दूसरे अली ने मेहमान के इसरार पर लोटा मेहमान को दे दिया और मेहमान ने आका का हाथ धुलाया। अगर फिक्र की जाए तो टकराव नहीं है, हिदायत की हादी हिदायत की मंजिलें तय कर रहा है, खिदमत कर रहा है दीन की। दीन के दो हिस्से हैं, एक का नाम उसूल दीन, एक का नाम फुरू दीन। मेहमान नवाजी फुरू दीन में है, पूरी तवज्जो। जहां मेहमान नवाजी का सलीका सिखाना था यानी फुरू दीन की तबलीग करनी थी, वहां आका ने खुद मेहमान का हाथ धुलाया ताकि फुरूए दीन की तालीम हो सके। और जहां उसूले दीन में शको शुभहात पैदा हुए, क्यों इमामत उसूले दीन में है और उस मेहमान की बीवी ने इमामत में शक किया था, तेरा कैसा इमाम है, उसने कहा था तू यहां कह रही है मेरे आका को वहां खबर हो गई, तवज्जो करेंगे। तो अब जहां इमामत के अकीदे में शक था तो अब जरूरत थी उसूल दीन की हिफाजत की, तो जहां फुरूए दीन की तालीम देनी थी मेहमान नवाजी की, वहां अली ने लोटा नहीं दिया और खुद मेहमान का हाथ धुलाया। लेकिन जहां उसूल दीन की हिफाजत की बात आई, चौथे अली ने पहले फुरूए दीन की तंजिला पे खुद लोटा संभाला, लेकिन अब उसूल दीन बचाने के लिए मेहमान के इसरार पर लोटा हवाले कर दिया ताकि जवाहरात को मौजूद नुमाई के साथ पेश करके उसके ईमान को
इमामत को मुस्तहकम बनाने के लिए, वहां अकीदे की बात थी, यहां अमल की बात है, वहां फुरूए दीन की बात थी, यहां उसूले दीन की बात आ गई। लिहाजा मेरे चौथे इमाम ने खुद मेहमान का हाथ धुलाया। और अब मैं इसी वाक्य पर आपकी जहमत को तमाम करूंगा, इसलिए कि मैं जानता हूं, एहसास है मुझे कि ये फुर्सत की शब नहीं है, लिहाजा बयान को तूल न हो मेरे अजीज हो, इसी वाक्य के को जरिया बनाऊंगा मैं आले मजलिस का। मगर शान मुलाजा फरमाए, शान मुलाजा फरमाए, कहने वाले क्या कहते हैं, भुवन जवाहिरात बने, नाजुम नसर हर जगह। मैं ये कहा करता हूं गलत है। किसने कहा कि भुवन जवाहिरात बने? सब मुझे घूर के देखेंगे तो कहेंगे इतनी मशहूर हदीस और रवायत और तारीफ, मौलाना उसका इनकार कर रहे हैं। मेरे चौथे इमाम का इतना बड़ा मौजजा है, उसका इनकार कर रहे हो कि भुवन जवाहरात नहीं बने? तो मैं वापसी से फैसला चाहता हूं, भुवन किसे कहते हैं? जब लोटा मेहमान को इमाम ने दे दिया और अपना हाथ बढ़ाया कश्त की तरफ, तो जो मेहमान पानी डाल रहा था और इमाम हाथ धो रहे थे, तो जो गिर रहा था वही भुवन था ना? तो ये मोती गिर रहे थे कि पानी? रिवायत क्या है? जब एक तिहाई कश्त भर चुका तब इमाम ने हाथ रोक के पूछा, मा हाजा, ये क्या है? उस चाहने वाले ने कहा, हाजा माओ नाका, ये पानी है। निगौर किया, जब उसने कहा आका पानी है, तब आका ने कहा, बल दुरु नवियस, बल्के सफेद मोती। अब जो पहन के देखता है तो सारे खतरे सफेद मोती बन चुके थे। निगौर किया आपने, फिर हाथ बढ़ा दिया, फिर हाथ धोने लगे इमाम। जब दो तिहाई कष्ट भर गया तो फिर हाथ रोक के पूछा, मा हाजा, बता क्या है? उसने देखा, आवाज दी, आका माउन, आका ये पानी है। आपने फरमाया, बल अकीकुन अहमर, बल्कि सुर्ख अकी, बल्कि सुर्ख अकी। याद रखिएगा, ये नहीं कहा कि नहीं, ये नहीं कहा इमाम ने कि नहीं ये पानी नहीं है, अकीक है। फरमाया, उसने कहा पानी, इमाम ने कहा बल्कि अकी, बल्कि मोती। और कर रहे हैं, यानी पानी की हकीकत का इनकार नहीं किया। अब जो उसने देखा तो सब अकीक बन चुके थे। फिर सिलसिला आगे बढ़ा, फिर हाथ धुलाया, कस भर गया, फिर रोका हाथ, फिर पूछा उसने, भाई जवाब दिया आपका पानी है? इमाम ने फरमाया, बल्कि जमर्रत। और वो कस जवाहरात से भर गया। तो मुझे मोजज़े का इनकार नहीं करना है मेरे अजीजों। मैंने इस फितरे का इनकार जरूर किया है कि भुवन जवाहिर नहीं बने। क्यों? इसलिए कि भुवन जवाहिर बन जाती तो किसकी सना होती, किसकी तारीफ होती, किसकी अजमत सामने आती? जिसने ऐसा जिस्म बना दिया कि पानी छू जाए, नहीं और किया। मैं मिसाल दे दूं, आज मैग्नेट मकनातीस की आप तारीफ करेंगे या उसके खालिक की, कि एक ऐसी धात बना दी कुदरत ने कि वजन को खींच ले, अब उस मैग्नेट की तारीफ है या उसके खालिक की तारीफ है कि अल्लाह ने एक ऐसी चीज पैदा कर दी छोटी सी कि बड़े वजन को खींच ले? मेरे अजीजो, तो जिस्म से पानी अगर मसो के मोती गिरता तो खालिक के बनाए हुए इस जिस्म की तारीफ होती? इख्तियार इमामत का पता न चलता। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भोवन
भुवन को जवाहर नहीं बनने दिया, रोक रोक के सवाल किया क्या है क्या है, पानी है पानी है। अब इमाम ने फिक्रा दोहरा कर इख्तियार इमामत दुनिया को बताया। एक सलवा पढ़िए मोहम्मद और आले। ऐसी सलवा पढ़ेंगे इमाम के मौजजात की मंजिलें बहुत हैं। मुझे तो मौका नहीं मिला कि मैं अपने चौथे इमाम की जिंदगी ही के बारे में कुछ आपके सामने पेश किए होता कुछ बातें, लेकिन रक्त मसायब के लिए मैंने आपके जहनों को यहां तक पहुंचाया। अब इंसाफ से बताइए क्या ये हाथ इसी काबिल थे कि इनको हथकड़ियों में जकड़ दिया जाए। क्या ये जिसने नाजमी इसी लायक था कि लोहे में जकड़ा जाए। अरबाब एहसास समझ में आया। सोचो मेरे बीमार इमाम को कैदी बनाना था बना लिया होता, ये लोहे में जकड़ा क्यों गया? गले में खादा तो कांटे भरा तो हाथों में कल पांव में बेड़ी कमर में लंगर इस तरह ऐन किया पहली बनाया गया। अरबाब एहसास दिल चाहता है कि दुश्मनों से पूछूं बताओ तुमने फर्जंद रसूल को मेरे आका को लोहे में क्यों जकड़ा? क्या ये समझते हो कि ये कैदी भाग जाएगा? तुम्हें नहीं मालूम कि ये आले मोहम्मद का कैदी है जिनके हाथ पर आग का तसव्वुर नहीं है? दुश्मनों फिर क्यों जकड़ रहे हम लोग? और अगर ये खदशा एहतमाल भी हो कि कहीं भाग न जाए तो मैं एक ही जमानत पेश कर सकता हूं। आप कैसे सुन सकेंगे दूसरे को? एक ही बात जमानत के लिए काफी है। ए दुश्मनों तुमने इस बीमार कैदी के हाथ में सैदालियों के ऊंटों की मिहार दे दी है। कोई गैरतदार बल मेरे आवाजें बलन है यार। शायद दुश्मन ये कहे कि हम सोच भी नहीं सकते कि आले मोहम्मद का कैदी भाग जाएगा। हमने कहा फिर क्यों जकड़ दिया है लोहे में? शायद दुश्मन ये कहे कि ये मौजूद नुमा हाथ है, ये मौजूद नुमा पाँव है, ये मौजूद नुमा जबान है। गले में ऐसा तौल डाल दो कि बोले तो काटे चुभे, बोल न सके। पांव में बेड़ी डाल लो ताकि मौजूद नुमा कदम कहीं जा न सके। हाथों में कड़ी डाल दो ताकि ये मौजूद नुमा कहीं एजाज नुमाई न कर सके। लोहे में जकड़ा गया था एजाज नुमाई को, लेकिन क्या एजाज नुमाई को असीर किया जा सकता है? तो एक वाकया याद आया है, कोई शहादत नहीं कोई सिलसिला नहीं, तो इसी मौजजे को सुन लो, रोने के लिए काफी है। शाम का टूटा हुआ खराबा पैखाना जहां आले मोहम्मद असीर
साहिब हयात तमाम राबे ने बड़ी तफसील के साथ लिखा है, किताब मेरे पास है। लिखा है कि एक शख्स आया और एक खूबसूरत हिरनी का बच्चा लेके आया, इस इरादे से आया कि दरबार में इसको पेश करके भारी इनाम दूंगा ताकि अच्छी जिंदगी बसाऊं। बच्चों को ठहराया होटल में सारा और उसके बाद वो हिरनी का खूबसूरत बच्चा लेकर दरबार की तरफ चला। लिखते हैं तो उसका गुजर उसी खराबे की तरफ से हो रहा था जहां आले मोहम्मद असीर और कैदी थे। लिखते हैं कि किसी बच्चे ने एक कैदी था जिससे जिद की इसरार किया कि बच्चा मुझे दिला दीजिए, ये हिरन का खूबसूरत बच्चा मुझे दिला दीजिए। उस कैदी ने मुझे आवाज दी, भाई ठहर जा, ये हिरन का बच्चा हमें दे दे, जो दरबार में तू इनाम लेना चाहता है आ मुझसे। आजादारों को लिखते हैं तो मैंने उस खराबे पे निगाह डाली और सोचा कि जो इस हालत में कैदी हो इस खराबे का वो तो मुझे क्या देगा। आपके बैठे हुए आंसू रुक गए हैं ना, रुकेंगे नहीं। मुझे क्या दे सकता है। लेकिन उसका बयान ये है कि मेरा कैदियों की हालत देख कर दिल भर आया, कैसे सताए हुए कैदी, इनका दिल न टूटे, ये मुझे क्या देंगे, मगर इनका दिल रखने के लिए थोड़ी देर के लिए बच्चा हवाले कर दिया जाए, कुछ देर के बाद वापस लेकर के चला जाऊंगा दरबार में। ये सोच कर कि ये कैदी बड़े सताए मालूम होते हैं, इनका दिल न टूटने पाए, उसने वह हल्का बच्चा इमाम की तरफ बढ़ाया। इमाम ने बंधे हुए हाथों से इस जमीन से इसको संग्रेजे उठाए और उसके दामन में डाल दिए। जब एक मरतबा उसने देखा तो जवाए हाथ नजर आ रहे हैं तो रुमायत का फिक्रा ये कि कभी वो अपना दामन देखता था और कभी कैदी इमाम का चेहरा देखता था। अल्लाह, अरे ये कैसे कैदी है और इनको किसने कैद किया। खुदा आपको किसी का मना हो रहा सिवाय बने आले मोहम्मद के। रोने वालों, वो तो वहीं से वापस हो गया कि मुझे किसी इनाम की क्या जरूरत है, मगर ये खबर पहुंच गई दरबार में। अपने बच्चों में जाके वो बयान कर रहा था आंसुओं के साथ इस वाक्य को कि दफलबाग हुआ, निकला, गिरफ्तार कर लिया गया, चलो तुमको फांसी में बुलाया है, दरबार में लाया गया। हाकिम वक्त ने पूछा क्या कोई हिरनी का बच्चा लाया था तू? हाँ लाया था। इरादा तो यही था कि दरबार में पेश करूंगा, भारी इनाम लेके अच्छी जिंदगी गुजारूंगा। लेकिन जब मैं आ रहा था तो एक खराबा नजर आया, उसमें एक कैदी था जिसने मुझे आवाज दी। मैंने सोचा ये क्या देगा मुझे, लेकिन कुछ ऐसे सताए हुए को कैदी नजर आते हैं। लेकिन मेरा दिल भर आया, मैंने उनकी तरफ बच्चे को हिरन के जो बढ़ाया तो उसने बने हुए हाथों से संग्रेजे उठाए जो जवाहरात बन गए। मुझे नहीं मालूम कि उनकी सता क्या है और उन्हें किसने कैदी बनाया है।
अरे जो दरबार में इमाम का उसने कसीदा पढ़ना शुरू किया तो हाकिम ने हुक्म दिया फौरन इसको कत्ल कर दो, जहां जाएगा शोहरत होगी ना इमाम की, फजीलत पड़े बयान करेगा, इसे कत्ल कर दिया जाए। जल्लाद आगे बढ़े, उसे कत्ल किया, कत्ल करने के बाद दफन कर दिया। दफन करने के बाद उसके बीवी बच्चों के पास आए और आने के बाद कहा चलो तुमको तुम्हारे वारिस से मिला दूं। अल्लाह अल्लाह, लेके आए कब्र का निशान बताकर कि ये तुम्हारे वारिस की कब्र है, कैदी की मोहब्बत में तुम्हारा वारिस मारा गया पर ये उसकी कब्र है। सोचो परदेश में बेवा और बच्चों का क्या आलम हुआ होगा। बस रोने वालों, रवायत तमाम कर रहा हूं, मजलिस भी तमाम कर लूंगा। अजीजों, बच्चों ने, बेवा ने अपने को कब्र पे गिराया, बच्चे तड़पने लगे, रोने लगी बेवा, रोते रोते एक मरतबा बेवा उठी, बच्चों को सीने से लगाया और आवाज दी बच्चों अब वतन वापस नहीं जाएंगे, चलो उसी खराबे में उसी कैदी से कहेंगे हमको भी अपने साथ ले ले। लो अदादारों बेवा बच्चों को लिए हुए यतीम बच्चों को कैदखाने पे आई, खराबे में पहुंची, आवाज दी ए कैदी तेरी मोहब्बत में हमारा वारिस मारा गया, हम बगैर वारिस के बदल वापस नहीं जाएंगे, हमें भी अपने साथ रख लो। मेरे आका ने पूछा ए बता तू अपने वारिस की कब्र जानते है? हाँ, मुझे बताया गया है। इमाम ने फरमाया कि चल कब्र पर। मेरे आका ने बेड़ियां संभाली, आगे आगे वो बेवा, पीछे पीछे मेरा कैदी इमाम। उसने कहा यही कब्र बताई गई है। मेरे आका ने बंधे हुए हाथों से एक इशारा किया, कब्र शगाफ्ता हुई, वो चाहने वाला जिंदा हुआ, आवाज दी अस्सलाम वालेकुम या अब्ला रसूलिल्लाह, फरजंद रसूल हमारा सलाम। मेरे इमाम ने फिर बंधे हुए हाथों से कुछ सन्नेजे उठा के उसके दामन में डाले और एक कतरा कहा भाई ये परदेश है, दुश्मनों का देश है, अब यहाँ लटहरना, तेरी बेवा ने कहा था बगैर वारिस के वतन नहीं जाएंगे, लेके जल्दी बच्चों को चला जा। पालने वाले तुझे वास्ता है मोहम्मद और आले मोहम्मद। हालात हाजरा में हमारी जान माल आबरू की हिफाजत करो, हम सबको इस्लाम के लिए और आले मोहम्मद के लिए इज्जत का जरिया बनाना, ऐब और रसवाई का सबब न करा दे। पालने वाले हमारे गुनाहों को बख्श दे। पालने वाले जो बीमार है सहाब बहुत बीमार कर बना। पालने वाले जो मकरूज हैं उन्हें कर्ज से सुबूदोश फरमा। मेरे मालिक जहाँ जहाँ आजादार पर्चे आजाद बिछाए हुए हैं उन सब की हिफाजत फरमा। पालने वाले
बहुत दिल दुखता है जब खबर आती है रात में मोगली की शहादत की। पालने वाले तो जब वास्ता है इसी हुसैन गरीब का, सबकी हिफाजत फरमा। पालने वाले मशाहिद मुकद्दसा की हिफाजत फरमा, मरागे किराम की हिफाजत फरमा। मेरे मालिक बारिश से करबला इमाम ज़माना के ज़हूर में ताजील फरमा, हमको उनके नासिर में से करार देना। मातम रसूल खंजर तले हुसैन है तीरों की छड़ी है, खंजर तले हुसैन है तीरों की छड़ी है, खंजर तले हुसैन है तीरों की छड़ी है। ऐसी नमाज किसने, ऐसी नमाज किसने जमाने में पढ़ी है, जर तले हुसैन है तीरों की छड़ी है, खंजर तले हुसैन है तीरों की छड़ी है। वो है हुसैन जिसने वजू किया, तीरों की जानमाज पे अरहम्द थी सदा, सजदे को देख मौत भी, सजदे को देख मौत भी हैरान खड़ी है, खंजर तले हुसैन है तीरों की छड़ी है, खंजर तले हुसैन है तीरों की छड़ी है। मौके से नाते जिसने कुरान सुनाया, उड़ उड़ के गर्म रेत ने कफन उसका बनाया, हल्के बुरी दलाश जो, हल्के बुरी दलाश जो मकसद में पड़ी है, खंजर तले हुसैन है तीरों की छड़ी है, खंजर तले हुसैन है तीरों की छड़ी है। के नाते जिसने कुरान सुनाया, उड़ उड़ के गर्म रेत ने कफन उसका बनाया, हल्के बुरी दलाश जो, हल्के बुरी दलाश जो मकतल में पड़ी है, खंजर तले खंजर तले हुसैन है तीरों की छड़ी है। सीने में बरछी हाथ में है लाल का जिगर, शब्बीर का जिगर है ये शब्बीर का पितर, सीने में जिसके बरछी, सीने में जिसके बरछी जालिम ने गड़ी है, खंजर तले हुसैन है तीरों की छड़ी है।
खंजर तरे हुसैन है, तीरों की छड़ी है, सीने में बरछी हाथ में है लाल का जिगर, शब्बीर का जिगर है ये, शब्बीर का पितर, सीने में जिसके बरछी, सीने में जिसके बरछी जालिम ने गड़ी है, खंजर तले हुसैन है, अपने ही गर्म खून में तड़पे अली अकबर, खातिर गले में रहे फंसते अली अकबर, ये फौजे हुसैनी ही, ये फौजे हुसैनी ही करबल में लड़ी है, खंजर तले हुसैन है, तीरों की छड़ी है, खंजर तले हुसैन है, तीरों की छड़ी है, अपने ही गर्म खून में तड़पे अली अकबर, खातिर गले में रहे हंसते अली अकबर, ये फौजे हुसैनी ही, ये फौजे हुसैनी ही करबल में लड़ी है, खंजर तले हुसैन है, तीरों की छड़ी है, खंजर तले हुसैन है, तीरों की छड़ी है, ऐसी नमाज किसने, ऐसी नमाज किसने जमाने में पढ़ी है, खंजर तले हुसैन है, तीरों की छड़ी है, खंजर तले हुसैन है, तीरों की छड़ी है, السلام عليك يا ابا عبد الله السلام عليك يا ابن رسول الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته السلام عليك يا ابا الفضل العباس ابن علي ورحمه الله وبركاته السلام عليك يا غريب الغرباء السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء السلام عليك يا شمس الشموس وانس النفوذ السلام عليك ايها المكفون بارض الكوس السلام عليك موجس الشيعه والزوال في يوم الجزاء السلام عليك يا سلطان العرب والعجم السلام عليك يا ابا الحسن علي بن موسى الرضا ورحمه الله وبركاته السلام عليك يا صاحب الاسر والزمان السلام عليك يا خليفه الرحمن السلام عليك يا إمام الإنس والجان السلام عليك يا مظهر الإيمان السلام عليك يا شريك القرآن جعلنا من عوانك وأنصارك رحمة الله وبركاته وحضرت حكمة سورة فاتحة کی تلاوت فرما کے دسویں کی مناسبت سے سید الشہداء شہداء کربلا علیہ السلام کی روح کا صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على محمد Gracias.
Ja, ja. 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 Ja, ja.